श्री कृष्ण बोल के आज के ब्लॉग की शुरुआत करती हूँ। दोस्तों सुबह के 8 बज रहे हैं और मैं आ गई हूँ अपनी रेहड़ी पे। इन बहुत सारी धूप में मैं मेरे बच्चे को लेके रेहड़ी पे आ गई हूँ लहसुन बेचने। दोस्तों दोपहर का टाइम हो गया है और आप देख सकते हैं धूप बहुत ही है और मेरे बेटे के चेहरे से आपको लगेगा कि उसको कितना धूप लगी और कितनी थकान हुई है। इन कड़ी धूप में फिर भी वो खेल भी रहा है और हंस भी रहा है। मैं और मेरा बेटा इतनी धूप में कभी पानी पी रहे हैं, कभी कोई ग्राहक का इंतजार कर रही हूँ, कभी रेहड़ी पे बैठ जाती हूँ, कभी खेल रहे हैं। और हाँ, इतना सारा धूप लगा है तो हमने एक रसगुल्ला भी खा लिया। रसगुल्ला खाते खाते देखा तो अचानक एक ग्राहक मेरे रेहड़ी पे आ ही गया। वो एक ग्राहक को बहुत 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 सारा समझाने के बाद उसने 50 रुपए का लहसुन लिया। दोस्तों आप सबसे एक विनती है, मेरी वीडियो को प्लीज आप लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि दोस्तों बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में और रेहड़ी चलाने में भी।